हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। एफ के सुपर आर्टिकल्स में आज मैं आपको दिखाऊंगा पेंटेर की मोटर। ये मोटर पानी में डूब गई है। अब इसको खोलकर चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखिए ये पेंटेर की 3 HP की मोटर है। देखिए कैसी हो रखी है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। हमने मोटर को खोलने शुरू कर दिए। अब देखिए हम इसको खोलते हैं। देखिए क्या हो रखा है इसमें। अब हम पेंचकस की मदद से ये पंखा निकाल लेते हैं इसका। अब ये हमारा पंखा निकल चुका है। अब इसके ये बोल्ट खोलना शुरू करते हैं। देखिए इस तरह से ये बोल्ट खोलने हैं हमको। 4 बोल्ट ऊपर हैं, 4 नीचे हैं। इनको सभी को खोलना है। अब इसको थोड़ा हथौड़े की मदद से निकाल लेते हैं इस तरह से। अब ये देखिए इस तरह से हमारा ये इधर का ढक्कन इसका बाहर आ जाएगा। देखिए इस तरह से ये हमारा ढक्कन खुल चुका है। अब
अब स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये नीचे वाले 4 पेंच भी खोल लेते हैं। देखिए इस तरह से ये पेंच हमारे खुल जाएंगे। अब ये हमारे चारों पेंच खुल चुके हैं। अब इसको थोड़ा हथौड़े की मदद से इसको बाहर निकाल लेते हैं इस तरह से। ये देखिए हमारा रोटर निकल चुका है। देखिए अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं पूरा। दोस्तों ये इसलिए नहीं निकल रहा इस तरह से, इसके रोटर में मैग्नेट है। अब इसको थोड़ा हथौड़ी की मदद से चोट मारकर बाहर निकाल लेते हैं। देखिए इस तरह से बाहर निकल चुका है। देखिए इसमें जंग लग रखा है। देखिए पानी में डूब गई थी इसलिए इसमें जंग लग चुका है। देखिए अच्छी तरह से। और इसके रोटर को भी देखिए, इसके ऊपर भी जंग लग रखा है। देखिए अब हम ऊपर से इसकी स्टीप को खोल लेते हैं। देखिए ये हमारी स्टीप खुल चुकी है। अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। देखिए अब हम इसको और एक मार की मदद से साफ़ कर लेते हैं इस तरह से। देखिए रेग मार से इसको हम साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से। अब हम इसको कपड़े की मदद से अंदर से साफ़ कर लेते हैं। अब इसके रोटर को भी रेगमार से ही रगड़ते हैं। देखिए रेगमार से इसका जंग उतार लेते हैं। अच्छी तरह से रगड़ना है दोस्तों इसको। अब ये हम कपड़े से साफ़ कर लेते हैं। देखिए हमारा रोटा थोड़ा साफ़ हो चुका है। अब हम इसको फिट करना शुरू करते हैं। इस तरह से ये हमारी मोटर फिट हो जाएगी। हम इसके स्क्रू लगाते हैं। इस तरह चारों स्क्रू लगाकर इनको टाइट कर लेना है।
अब हम इसके ऊपर का कवर मिलाकर इसमें भी स्क्रू लगाकर टाइट कर लेते हैं। हम इसका पंखा लगा लेते हैं, इस तरह से इसको थोड़ा ठोक देंगे। ये हमारा पंखा लग चुका है इसका। अभी इसकी पैकिंग रबड़ लगाकर हम इसका ऊपर का टापा भी लगा लेते हैं। ये देखिए हमारा पैकिंग इस तरह से पूरा बैठ चुका है। अब हम इसको ऊपर का टापा लगाकर टाइट कर लेते हैं।